अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? भाई ठीक ठाक हैं, अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हैं। तो इस टाइम आप देख रहे हैं मेरे पास एक जावा असील है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि अच्छे मुर्गे की पहचान क्या होती है। ठीक है, अभी ये आप मुर्गा देख सकते हैं जावा माशाल्लाह से। ठीक है, तो इस जावे की आप क्वालिटी देखें, फुल कुरीज़ में। ठीक है, अभी नए रिंग निकाल रहे हैं। उसके अलावा इसकी आँख चेक करें। ठीक है, चोंच चेक करें, नली चेक करें। ठीक है, तो ये माशाल्लाह से काफ़ी अच्छी क्वालिटी में है हमारे पास। तो इस जावे की मैं आपको पहचान बताऊंगा कि भाई ये जावा क्यों अच्छे है, ये मैंने क्यों रखा हुआ है। तो इसके बारे में मैं आपको ये बताऊंगा कि देखें, अच्छे जब भी आप मुर्गा ख़रीदें सबसे पहले आप ये चीज़ देखें कि उसकी चोंच छोटी होनी चाहिए। अभी इसकी चोंच देखें छोटी है। अक्सर मुर्गों की बहुत लंबी चोंच होती है, इसकी छोटी सी चोंच है। कोशिश ये करें छोटी चोंच वाला हो, वो ज़्यादा अच्छे होते हैं। उसके अलावा इसकी आँख देखें, आँख अच्छी हो, वाइट आँख हो। ठीक है, तो आँख हो भी अंदर। ठीक है, तो मतलब ये होता है कि असील अच्छा असील दूर से पहचानने होते हैं। उसके अलावा ये चीज़ चेक करें कि इसकी नली मोटी हो। ठीक है, ये भी देखें इसकी चौरस नली है, फुल मोटी है। उसके अलावा फिर जोड़ चेक करें। ठीक है, जोड़ भी मैं आपको जब भी मुर्गा देख रहे हैं आप। ठीक है, इसका आप अभी जोड़ देखें, ये जोड़ होते हैं। ठीक है, इस जोड़ को आप देखें, जितना मोटा होगा उतना अच्छा जोड़ होगा। ठीक है, दूसरी चीज़, ये एक नीचे जोड़ होते हैं, आप इसको भी देखें, मजबूत जोड़ होना चाहिए। ठीक है, ब्रीडर जोड़ होने चाहिए। उसके अलावा अभी तो ये कुरीज़ में माशाल्लाह से इसकी जब टेल निकलेगी माशाल्लाह से बहुत अच्छी टेल होती है जावा की। ठीक है, अक्सर लोग बोलते हैं जावा टेल। अभी इसके रिंग देखें माशाल्लाह से बन रहे। और एक और चीज़ है, आप जब भी मुर्गा ख़रीदें तो आप ये देखें, नस्ली मुर्गा ये देखें, नस्ली मुर्गे में ये चीज़ होती है। ये देखें, अभी इसको मैं देखें मस्ती में, ये नस्ली मुर्गे में ये होते हैं। ये देखें, हल्का साफ करेंगे तो ये 1 मिनट में मस्ती में आ जाएगा। ठीक है, तो शिकारी लोग जो होते हैं वो इस चीज़ को भी देखते हैं, पर वगैरह। ठीक है, इसके परों में भी एक जोड़ होते, इसके परों में ये एक जोड़ होते। ये देखें, अभी तो ये कुरीज़ में, इस वजह से आपको नहीं बता सकता। तो इस जोड़ को आप ऐसे दबा के चेक किया करें। अगर मुर्गा खड़े तो समझ जाएं कि जोड़ इसका बहुत अच्छे मजबूत जोड़ है। नली आप देखें, इसकी नली माशाल्लाह से क्वालिटी देखें। ठीक है, उसके अलावा आँख देखें आप, इसकी आँख देखें माशाल्लाह से। ठीक है, तो हमेशा इस चीज़ का आपको इल्म होना चाहिए। ठीक है, आप जब भी मुर्गा ख़रीदें तो ये चीज़ ज़रूर देखा करें, तो इंशाल्लाह आपको चीज़ अच्छी भी मिलेगी और आपको अच्छी चीज़ और अच्छी मजबूत चीज़ मिलेगी। ठीक है, और नस्ली असील मिलेगा। तो ये देखें, और एक चीज़ मैं आपको और बताऊं, अभी इसकी आप जो नली देख रहे हैं ये येलो है। ठीक है, आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई इसकी आँख वाइट है और चोंच भी वाइट है, और ये देखें इसकी जो नली है ये येलो है। तो ये बॉक्सों में आ जाती है। ठीक है, तो ये अभी इसकी जो नली है ये बॉक्सों में आ जाती है, लेकिन मुर्गा बहुत अच्छे ब्रीडिंग। तो इंशाल्लाह मैं आपको और भी वीडियो में बताऊंगा कि भाई असील की पहचान क्या होती है। मतलब अभी ये जावे आपके पास अभी लसानी है, मुश्किल, बहुत से लोग होते हैं नहीं पहचान सकते नए लोग, तो उन्हें इस चीज़ का बहुत होता है कि वो बोलते हैं कि यार ऐसा कोई ट्रिक हो जिससे हम लोग नस्ल पहचान लें। तो इंशाल्लाह मैं आपको वो भी बताऊंगा। ठीक है, तो इसके माशाल्लाह से शेयर चेक करें। तो इंशाल्लाह वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। तो अभी के लिए खुदा हाफिज़, मिलेंगे अगले व्लॉग में।